हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटेक विजन यूट्यूब हिंदी चैनल। मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने एक बहुत ही हाई एंड पीसी बिल्ड किया था, जिसके अंदर जो है बिल्कुल 4K HD जो है वीडियो जो है आप एडिटिंग्स कर पाएंगे, या फिर 4K रेजोल्यूशन के अंदर जो है आप गेमिंग खेल पाएंगे। उसके अंदर किसी भी प्रकार का क्वालिटी के साथ हम लोगों ने कंप्रोमाइज नहीं किया था। तो वो एक्चुअली काफी कॉस्टली था। लोगों ने काफी सारे कमेंट किए कि 50 से 60 हजार के आसपास में कोई भी एक पीसी बिल्ड कीजिए एडिटिंग्स के लिए। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में बात करेंगे। तो यहां पर भी एक्चुअली क्वालिटी के अंदर कोई बहुत ज्यादा जो है हम कंप्रोमाइज करने वाले नहीं हैं। इस वीडियो के अंदर भी हम लोग एक बेस्ट पीसी बिल्ड करेंगे, जिसके अंदर अगर आप YouTube वीडियोस 4K वगैरह में अगर आप एडिट करना चाहते हैं, या फिर छोटी मोटी गेम्स भी अगर आप 4K में खेलना चाहते हैं, तो बिल्कुल इजी तरीके से आप उसको खेल पाएंगे। और बिल्कुल फुल HD 1080p के अंदर जो है आप बड़ी सी बड़ी वीडियो एडिटिंग्स वगैरह कर पाएंगे। चाहे वो शादी विवाह, मैरिज पार्टी वगैरह का जितनी भी वीडियोस वगैरह होती हैं, आप उसको बिल्कुल आसान तरीके से आप बिल्कुल उसके अंदर एडिट कर पाएंगे। जितने भी बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स वगैरह होते हैं, ADS जैसे बड़े बड़े सॉफ्टवेयर्स वगैरह जितने भी हैं, वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर बिल्कुल आराम से चलेंगे इसके अंदर। थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा, बट जो है आपके बिल्कुल रेंज में है। अगर आप एक बेस्ट एडिटिंग्स पीसी चाहते हैं तो मेरे ख्याल से ये काफी आपके लिए बेस्ट हो सकता है। तो उसी के बारे में हम लोग प्रॉपर समझेंगे। तो इसे समझने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, और कंप्यूटर हार्डवेयर सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, ताकि हमारी हर नई वीडियो की अपलोडिंग इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने मेन पॉइंट्स पर। तो यहां पर जो हम लोग पीसी बिल्ड करने वाले हैं वो है पीसी बिल्ड राइजन के लिए। राइजन के साथ में 5 यानी कि राइजन 5 2400 के साथ हम लोग पीसी बिल्ड करेंगे, और एक जबरदस्त पीसी बिल्ड करेंगे जिसके अंदर आपके सारे वर्क होने वाले हैं। तो इसके अंदर जो है हम सबसे पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि राइजन 5 2400 प्रोसेसर के बारे में, जो अभी जो है 13,000 रुपए का पड़ रहा है, और 13,000 के आसपास में ही ये जो है ऊपर नीचे थोड़ा मोड़ा होता रहता है। तो एग्जैक्टली प्राइस जानने के लिए जो है आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सभी पार्ट्स का इस डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डायरेक्ट जाए और वहां पर एग्जैक्टली प्राइस आपको पता लगेगा। और भी डिटेल्स जानना चाहेंगे तो पता लग जाएगा। इसको अभी हम ऑनलाइन चलकर देखेंगे और भी इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में जानेंगे। और उसके बाद जो इसके अंदर हम सीपीयू कूलर यूज कर रहे हैं, वो लिक्विड सीपीयू कूलर यूज करेंगे, क्योंकि आप जो है इस सीपीयू को ओवरक्लॉकिंग वगैरह भी करेंगे तो एक बेहतर जो है उसके अंदर हीट प्रोड्यूस होगा। तो उसके लिए जो है सीपीयू को बिल्कुल कूल रखेगा। तो बड़े से बड़े वर्किंग के लिए, बड़े से बड़े गेम्स भी आप इसके अंदर खेल पाएंगे, और बड़ी से बड़ी एडिटिंग्स भी करेंगे। तो किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम्स आपके सीपीयू के अंदर होने वाली नहीं है। और उसके बाद जो है मदरबोर्ड जब हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं, वो गीगाबाइट का B450 यूज कर रहे हैं। एक काफी बेहतर मॉडल है, जिसको आप बेहतर तरीके से ओवरक्लॉकिंग वगैरह कर पाएंगे, और इसका जो प्राइस है वो 10,000 रुपए है। उसके बाद जो है जो गीगाबाइट का हम यूज कर रहे हैं, इसके अंदर ग्राफिक GeForce GTX 1050 Ti जो 14,200 रुपए का है। तो 14,000 के आसपास में और भी कंपनीज के मिल जाएंगे आपको, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब और ही किसी ब्रांड का यूज करना चाहे तो कर सकते हैं, बट गीगाबाइट का मदरबोर्ड हमने यूज किया है, तो हमने गीगाबाइट का यहां पर ग्राफिक कार्ड भी यूज कर रहे हैं, ताकि प्रॉपर तरीके से वर्क करे। और गीगाबाइट एक बेस्ट ब्रांड भी है, आप लोग जानते भी हैं। उसके बाद जो हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं रैम, वो 8 GB यूज कर रहे हैं, क्योंकि जिस पीसी के अंदर अगर आप जो ग्राफिक कार्ड लगा देते हैं, तो जो सिस्टम रैम होता है, जो रैम होता है, वो बिल्कुल सिस्टम के लिए काम कर रहा होता है। तो 8 GB बहुत है इसके वर्किंग के लिए। बट अगर आपको लगता है कि नहीं 32 GB चाहिए, तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, आप यूज कर सकते हैं। लेकिन यहां पर एक्चुअली हमने 4 GB का ये ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं 1050 Ti। तो वीडियो के लिए जो है आपका ये ग्राफिक यूज होने वाला है, और आपका रैम जो सिर्फ सिस्टम को ऑपरेट करने के लिए लगेगा। तो यहां पर 2400 मेगाहर्ट्ज का हमने 8 GB यूज किया है ड्यूल चैनल का। तो स्पीड भी आपको जबरदस्त मिलने वाली है, क्योंकि ये ड्यूल चैनल है। तो 8 GB बहुत होता है, लेकिन अगर आपको लगाना है 32 GB तो आप लगा सकते हैं। और उसके बाद जो एसएसडीज के अंदर हम लोग यूज कर रहे हैं, वो ग्रीन वाली यूज कर रहे हैं 240 GB का, जिसकी वजह से आपका ऑपरेटिंग सिस्टम बूटिंग वगैरह और जो है आपका एप्लीकेशन सिस्टम स्टार्टिंग वगैरह प्रॉपर तरीके से हो। तो उसके लिए हमने यहां पर 240 GB यूज किया हुआ है, जो 3400 रुपए का मिलेगा। तो यहां पर एक्चुअली हमने इसलिए 240 GB यूज किए हुए, आप 120 GB भी यूज कर सकते हैं, लेकिन 240 GB रहेगा तो आपके बड़े बड़े जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं, और तो वो काफी जगह लेते हैं। तो वहां उसके लिए, उन सभी के लिए 240 GB अगर है तो आपके लिए बेहतर होगा। तो इसीलिए 240 GB हमने यहां पर ऐड किया हुआ है। उसके बाद जो है
हार्ड ड्राइव हमने 1 TB लिया हुआ है। अगर आपको 2 TB लगाना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप 2 TB भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो कैबिनेट हमने लिया हुआ है वो BBC का ये वाला मॉडल है। अभी हम ऑनलाइन देखेंगे कि कैसा लुक है इसका। ये पड़ेगा मात्र आपको 2300 रुपए का, जो बेहतर वेंटिलेशन के साथ में ये आता है। उसके बाद जो है SMPS इसके अंदर हमने लिया है कुर्सर का 550 वाट, तो ये पड़ेगा आपको 3500 रुपए का। आप 600 वाट भी यूज कर सकते हैं, कूलर मास्टर का भी यूज कर सकते हैं, वो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये 550 वाट बहुत है। इसके अंदर 2-3 आप हार्ड ड्राइव भी लगा लेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, क्योंकि ये पावर सप्लाई बहुत ही जबरदस्त है, पावर सप्लाई बेस्ट है। आप 1500 की पावर सप्लाई के चक्कर में कभी ना पड़े, क्योंकि इस पावर सप्लाई के चक्कर से आपका बार बार कंप्यूटर क्रैश होता है, बार बार रिस्टार्ट होता है। जब भी पावर सप्लाई हीट होगी तो रिस्टार्ट की प्रॉब्लम्स आती है, बार बार कंप्यूटर रुक जाने की प्रॉब्लम आती है, कंप्यूटर हैंग हो जाने की प्रॉब्लम आती है। तो पावर सप्लाई में थोड़ा सा पैसा जरूर इन्वेस्ट करें ताकि प्रॉपर तरीके से आप काम को कर पाएं। उसके बाद कीबोर्ड एंड माउस है, जिसका कॉस्टिंग हमने नहीं लिया हुआ है, बट डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जो है वहां से देख करके जो भी आपको पसंद पड़ता है आप उसको बाय कर सकते हैं। मॉनिटर का भी हमने नहीं लिया हुआ है कॉस्टिंग में, उसका भी जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से बाय कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से। और ये यानी कि विदाउट मॉनिटर, विदाउट कीबोर्ड माउस के साथ में जो आपका एक बेस्ट कंप्लीट सीपीयू जो रेडी हो रहा है वो रेडी हो रहा है मात्र आपका 65,100 रुपए में। तो अगर आप इसमें और थोड़ा सा मैनेज करना चाहें तो कर सकते हैं। यहां पर जो है मैंने लिया हुआ है एक्चुअली 5,000 रुपए का सीपीयू कूलर। यहां पर आप एक बेस्ट एयर कूलर अगर आप लगाना चाहते हैं तो एयर कूलर भी लगा सकते हैं। मैंने लिक्विड कूलर लिया है क्योंकि बेस्ट इसका रिस्पॉन्स आपको देगा। तो लिक्विड कूलर के लिए भी, कूलर पर भी मैंने एक वीडियो बना रखा हूं, आप वो देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि आप एयर कूलर कौन सा लगा सकते हैं। तो आप जो है जो इसके साथ में सीपीयू के साथ में जो कूलर आएगा, मैं बिल्कुल हार्डली रिकमेंड करता हूं कि आप उसको ना यूज कीजिए इस टाइप के हैवी वर्क के लिए। आप हमेशा एक जो है इसके साथ में एक अलग से आप जो है कूलर यूज करें ताकि आपके मदरबोर्ड पर प्रॉब्लम्स ना आए, क्योंकि इसके साथ में जो कूलर आता है वो हमेशा जो एयर होता है वो हीट सिंक का एयर हमेशा मदरबोर्ड पर फेंक रहा होता है, जिसकी वजह से उसका वीआरएम सेक्शन, साइड के जितने भी कंपोनेंट्स है, रैम्स वगैरह सब कुछ ओवरहीट होता है और आपका कंप्यूटर हैंग होना चालू होता है। तो अगर आप अलग से एयर कूलर भी यूज करते हैं तो वर्टिकली यूज करें, उस पर भी मैं वीडियो बना रखा हूं। तो इस तरीके से आपको कूलर जो है अलग से यूज करना होगा, तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं। और ये आपका 65,000 रुपए में आपका कंप्यूटर बनकर के रेडी होगा, जो कि आपके बिल्कुल रेंज में है। 50-60 हजार से आप लोगों ने बोला था कि 50 से 60 हजार के रेंज में बताइए, तो 65,000 में है। अगर आपको नहीं लगाना है एसएसडी तो आप एसएसडी छोड़ देंगे तो लगभग उसी के रेंज में आपका ये चला जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है एक बेहतर पीसी जो है बना सकते हैं। एडिटिंग्स के लिए कितनी भी बड़ी वीडियो को जो है आप एडिट कर पाएंगे प्रॉपर तरीके से। तो ये तो थे पूरा सिस्टम्स जो हमने कॉस्टिंग देखा। चलिए हम ऑनलाइन भी देखते हैं कि कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं, ये रहा सीपीयू आपका, जो AMD Ryzen 5 2400G प्रोसेसर है विथ Ryzen RX Vega 11 ग्राफिक के साथ में, यानी कि ग्राफिक कार्ड आप नहीं लगाते हैं तब भी आप जो है इसमें नॉर्मल वर्क सभी के सभी कर सकते हैं। यानी कि YouTube वीडियोस वगैरह अगर आपको एडिट्स करना है बेहतर तरीके से तो आपको ग्राफिक की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ग्राफिक कार्ड नहीं लगाएंगे तो भी एक प्रॉपर तरीके से ये जो है प्रोसेसर वर्क करेगा आपके नॉर्मल वर्क के लिए। लेकिन अगर बड़ी वीडियो एडिटिंग करनी है तो आपको ग्राफिक कार्ड लगाना होगा। उसके बाद जो है हमने ये वाला सीपीयू कूलर उसके अंदर यूज किया हुआ है, जो लिक्विड कूलर है, और ये बहुत ही जबरदस्त कूलिंग करेगा आपको। इस लेवल पर जो आप सीपीयू यूज कर रहे हैं, इस लेवल पर जो मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं, उसके लिए ये वाला कूलर बिल्कुल भी परफेक्ट बैठेगा। तो आप ये कूलर यूज कर सकते हैं, जिसका प्राइस 5,000 के आसपास हमेशा रहता है। चूंकि कूलर मास्टर का है तो थोड़ा सा कॉस्ट पर प्रभाव पड़ेगा। उसके बाद जो हमने यूज किया हुआ है ये वाला मदरबोर्ड गीगाबाइट का, जो B450 है, जिसका प्राइस 10,050 रुपए है, जो आप देख पा रहे हैं। उसके बाद जो है अगर आप MSI का मदरबोर्ड यूज करना चाहते हैं, बिल्कुल सेम कॉन्फ़िगरेशन लगभग है, B485 है, तो इसका प्राइस जो आपको पड़ जाएगा वो 11,198 रुपए दिखा रहा है। तो आप इसे भी यूज कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। और उसके बाद जो है इसके अंदर हमने ये गीगाबाइट का ग्राफिक कार्ड यूज कर रहे हैं, GTX 1050 Ti, जो एक 4GB का जबरदस्त ग्राफिक कार्ड है। इसमें आप सारी गेमिंग्स भी कर पाएंगे बिल्कुल हाई सेटिंग पर प्रॉपर तरीके से इस सिस्टम के अंदर। तो जरूरी नहीं सिर्फ वीडियो एडिटिंग ही करें, आप एक अच्छे लेवल का गेमिंग भी कर पाएंगे बिल्कुल फुल HD 1080 रेजोल्यूशन पर। आप बिल्कुल बेहतर तरीके से जो है आप गेमिंग भी कर पाएंगे। उसके बाद जो है इसके अंदर हम लोगों ने ड्यूल चैनल का ये रैम यूज किया है 2400 मेगाहर्ट्ज का। अगर आपको मिलता है 3000 मेगाहर्ट्ज, एक्चुअली ये मदरबोर्ड जो है 3200 मेगाहर्ट्ज को सपोर्ट करता है। तो एक्चुअली ड्यूल चैनल हम लगा रहे हैं तो 2400 मेगाहर्ट्ज भी अच्छा काम करेगा, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। 10,473 रुपए जो इसका प्राइस दिखा रहा है। उसके बाद जो है
अगर आप चाहते हैं 16 जीबी लगाना तो आप ड्यूल चैनल ही यूज करें, तो ये 8 जीबी का 2 स्टिक मिलेगा 3200 मेगाहर्ट्ज में, और इसका जो प्राइस है 16,284 रुपए है। तो अगर 16 जीबी लगाना है, 3200 मेगाहर्ट्ज में लगाना है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। 3000 मेगाहर्ट्ज में भी मिल जाएगा, 2400 मेगाहर्ट्ज में भी मिल जाएगा 16 जीबी में, जो सस्ता पड़ेगा आपको। तो अगर 16 जीबी में लगाना है तो आप जो है, अगर और भी इसके वेरिएंट के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारा रैम वाली वीडियो देखें जो DDR4 पर मैंने बनाया हुआ है, उसके अंदर सभी रैम के बारे में बताया हुआ है। तो वहां पर जो भी आप रैम लगाना चाहेंगे DDR4 का, वो सभी रैम इसके अंदर लगेगा। बस आपको फ्रीक्वेंसी का ध्यान देना है कि इस मदरबोर्ड के साथ में आपको सिर्फ 3200 मेगाहर्ट्ज तक का ही रैम लगाना है, क्योंकि उसी को तक कोई सपोर्ट करेगा। उसके बाद जो है, ये हमने उसके अंदर SSD यूज किया हुआ है WD का ग्रीन वाली 240 जीबी, जिसका प्राइस जो है 3418 रुपए दिखा रहा है इस वक्त। और उसके बाद जो है, अगर आप लगाना चाहते हैं ब्लू वाली 250 जीबी, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। 4650 रुपए के आसपास में ये मिलेगा। इसकी स्पीड जो है ग्रीन वाली से काफी ज्यादा होती है। तो अगर बजट का इशू नहीं है तो आप इसको भी लगा लेंगे, तो और भी आपका पीसी फास्ट जो है बूटिंग में आ जाएगा। उसके बाद जो है, हम लोग ने हार्ड डिस्क ड्राइव जो यूज किया हुआ है 1 TB का WD का, ये वाली ब्लू वाली यूज कर रहे हैं। 2 TB का चाहिए तो लिंक में है, डिस्क्रिप्शन में लिंक में है, आप वो 2 TB का भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद जो है, कैबिनेट्स हमने जो कॉस्टिंग में लिया हुआ है वो ये वाली कैबिनेट है, जो काफी गेमिंग फील देता है आपको। तो गेमिंग वाली ही कैबिनेट आपको यूज करना होगा, क्योंकि गेमिंग वाली जो कैबिनेट्स होती हैं वो जबरदस्त वेंटिलेशन के साथ आती है। तो आप चाहे एडिटिंग्स करें, चाहे आप गेमिंग करें, दोनों में ही आपको गेमिंग कैबिनेट ही यूज करना होगा। उसके बाद जो है, BBC के अंदर ही एक ये मॉडल आपको मिल जाएगा, जो काफी खूबसूरत मॉडल है, और इसका प्राइस जो पड़ेगा 2599, यानी कि 2600 रुपए में ये वाला मॉडल आपको मिल सकता है। और उसके बाद जो है, ये मॉडल वाइज अगर बहुत ही जबरदस्त गेमिंग फील अगर आपको लेना है, अच्छी खासी गेमिंग वाली कैबिनेट चाहिए, गेमिंग लुक में चाहिए, तो आप इसे बाय कर सकते हैं। और ये पड़ेगा आपको 3299 रुपए का। तो BBC के जो गेमिंग कैबिनेट है, एक बजट रेंज में काफी खूबसूरत मॉडल्स इसके अंदर आ जाते हैं, जो कि इनमें तीनों में से जो भी आपको सही लगे वो आप बाय कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पावर सप्लाई की। तो उसके अंदर हम लोगों ने लिया हुआ है 550 वाट का कुर्सेर का एक बहुत ही जबरदस्त पावर सप्लाई है। इससे आपका टोटल वर्क हो जाएगा, जो कि 3540 रुपए का दिखा रहा है। उसके बाद अगर 600 वाट लगाना चाहते हैं, जो कि उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है, फिर भी अगर आप लगाना चाहते हैं कूलर मास्टर का 600 वाट, तो आप इसे लगा सकते हैं। 4200 रुपए का पड़ेगा। तो दोस्तों, इस तरीके से आपका पीसी बिल्ड हुआ। इस तरीके से वहां से जो है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है कीबोर्ड माउस का, मॉनिटर का, अगर वो भी आपको चाहिए तो वहां से आपको जो सही लगता है, जो पसंद आता है, आप जो है उसे बाय करें। और एक बिल्कुल कंप्लीट जो है एडिटिंग के लिए पीसी या फिर गेमिंग के लिए पीसी आपका बन करके रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। और दोस्तों, वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर इससे भी सस्ता अगर कोई भी पीसी चाहिए आपको एडिटिंग्स के लिए, तो उसके लिए भी आप कमेंट करें प्लीज, मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा, बार बार इस चैनल पर आकर के बार बार वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और इस चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए, ताकि हमारी सारी वीडियोस आपको मिलती रहें और आप जो है हमेशा अपग्रेड्स रहें। तो दोस्तों, इस वीडियो में तक इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, हैव ए नाइस डे, बाय बाय।